अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जेट 2025 8वीं परवाज़ पिपला का जो रिज़ल्ट आपको बताएंगे कि पिपला में कल हुआ क्या है। दोस्तों, पिपला में कबूतरबाजी का सियाह तरीन दिन था कल। 8वीं परवाज़ जेट 2025 बरोज़ हफ्ता। बहुत अजीब किस्म का दिन और उस्ताद भी हैरान कल हुआ क्या है। सारी की सारी तफसील इसी आपको वीडियो में बताएंगे कि उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला का क्या कहना है और वो किस हाल में है, किस पोजीशन में है। सारी तफसील आपको इसी वीडियो में मिलेंगे। आपने वीडियो पूरी देखनी है। तो पहले अगर उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला के कबूतरों की बात की जाए तो 5 कबूतर नहीं आए। वो कौन कौन से हैं वो भी आपको बताएंगे। उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला के 6 कबूतरों के साथ 50 घंटे 49 मिनट बने और उस्ताद मलिक मुबशर खोखा के 47 घंटे बने। उस्ताद अकमल खान पिपला जो है उनके 3 कबूतर नहीं आए। मेन कबूतर रात को 8 पे बैठने वाले ज़हर नज़र भी नहीं आए शाम को। उस्ताद जान मोहम्मद पिपला की बात कीजिए, उसके भी 2 कबूतर नहीं आए। आपको ये बात बता दें, पिपला में जो कल 4 बजे से पहले कबूतर बैठ गए थे वो बैठ गए। जो 4 बजे के बाद ऐसा कोई आसमान में मौसम ख़राब हुआ है कि सारे के सारे कबूतर ले डूबे। और सबसे जो बैड अफसोसनाक ख़बर जो है वो साजन भी ले डूबी। 8वीं परवाज़ सबसे स्याह तरीन जो है ना वो जेठ 2025 की 8वीं परवाज़ है। जो मेन कबूतर उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला जिसको हर 2 घंटों बाद 4 घंटों बाद देखे उस्ताद अमीर मुख्तियार खान का दिल नहीं भरता था, वो भी 8वीं परवाज़ ले डूबी है। उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला साजन कबूतर को ले के बहुत अफसोस है। वो बहुत अजीब कंडीशन में है। कहते हैं कि साजन सारे कबूतर चले जाते लेकिन साजद का जो अरमान है ना वो ना भूल रहा है और ना कभी भूलेगा। क्योंकि भाई साजन के साथ उसके साथ बहुत वफादारी। आपने वीडियो में देखा होगा कि वो हाथों पे बैठ के आता है, कंधों पे बैठ के उड़ता है, अजीब अजीब इस तरह के प्यार मोहब्बत वाली हरकतें करता है। तो उस्ताद साजन के अलावा कबूतर जो है ना 5-4 वो कौन कौन से हैं। वो मोनालिज़ा कबूतर जो उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला की थी, मोनालिज़ा, वो भी नहीं आए। एक उस्ताद मलिक आमिर लंगड़े वाली उसकी मादी जो थी वो भी नहीं आई। एक था उस्ताद 21 नंबर नर था, वो भी नहीं आया। और एक और नर था F16 नर था। हाँ, F16 मोनालिज़ा साजन एक मलिक आमिर वाली और एक और कबूतर 4 नंबर कोई नर था इस तरह का। वो कबूतर भाई नहीं बैठ सके 5। और ये तारीख़ का स्याह तरीन दिन था जेठ 2025 पिपला की। तो अभी कल जो शाम से पहले आज ये आपको पढ़ के भी सुना देते। आज पिपला 4 बजे के बाद जो कबूतर बंद थे वो कबूतर हादसे का शिकार हो गए। वरना उस्ताद अमीर मुख्तियार खान जिनके साथ परवाज़ में एक ज़ाया नहीं हुआ उनके कैसे इतने जा सकते हैं। उस्ताद अकमल खान के 3 कबूतर नहीं आए। इशफाक अहमद खान के 2 कबूतर, उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला के 5 कबूतर। तो दोस्तों, बार बार यही आपको बता रहे हैं कि उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला का कहना है कि कल पिपला में 4 बजे के बाद एक कबूतर नहीं बैठ सका। मौसम ख़राबी की वजह से आसमान में कुछ ऐसा मसला बना है कि सारे कबूतर ले डूबे हैं। अभी दुआ करें कि आज कबूतर वापस आ जाएँ, क्योंकि उस्ताद अमीर मुख्तियार खान नीचे बैठे हुए हैं, वेट कर रहे हैं कि शायद कोई ना कोई वापस आ जाए। लेकिन मौसम की मुनासिबत से देखा जाए तो कबूतर हार्ट अटैक भी हो सकता है। कबूतर आसमान में उनका दम घुट के मर जाता है, बिल्कुल बेहोशी की हालत में चला जाता है। तो कुछ समझ नहीं आ रही। अभी तक साजन तकरीबन 10 बजे तक हमने अपडेट लिया उस्ताद अमीर मुख्तियार खान पिपला से। वो कह रहे थे कि फ़िलहाल एक कबूतर भी नहीं आया। सिर्फ सुबह एक कबूतर वापस आया, वो है उस्ताद ज़ाहिद हनान का, जो कल रात रह गया था। सुबह 6 मई के 18 मिनट पे वापस आ गया।